अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है दोस्तों। आज की वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ कि मैं अपने ये मेरा तोता है दोस्तों, इसकी मैं आज वीडियो बना रहा हूँ और ये मैंने किसी बंदे को दिखाना है दोस्तों। आप देख सकते हैं ये बात हम अभी देखे जा रहे हैं और वीडियो शुरू करते हैं। कितना खूबसूरत दोस्तों तोता है, आप देख सकते हैं। और हम हो सकता है इसको उस पिंजरे में बिठा दें, मराकले मतलब तोता हमने दिखा दिया जिसको दिखाना था और उन्होंने बड़ा पसंद किया और उन्होंने खरीदने की बात की तो हमने कहा यार हमने बेचना तो नहीं है बस। फिर वो बड़ी बातें कर रहे थे कि तोता ये काम को ऐसे ऐसे, पहले खुश हो रहे थे, बोलते थे कि तोता हमें दे दो और फिर लोग एंड करते। अल्लाह।